الشعريات كل التيران دي. चल भाई साहब लेट्स गो. कब हुआ ना ये कोई मार्केट नहीं है हमारे मार्केट में. हमारे मार्केट में. हां किसी रोज वाले गली से अंदर जाओ ना. ये उल्टे हाथ पे तकरीबन ये दुकान से लश वाले बैठे हैं. वो उससे आगे लश पास शूज वाले बैठे हैं. शूज वाला नहीं आगे किसी का होगा ये लश पास वाला. जो साथ है जो हमारे मार्केट से निकल साथ आगे दुकान है जो ये है ना. ये दुकान है बहुत बड़ी गली से अंदर चले जाओ ना. एक जूते वाला दुकान आते हैं उल्टे हाथ पे. सही है. उसको छोड़ दोगे दूसरा फिर जूते वाला आता है उसको भी छोड़ दोगे तीसरा कपड़े वाला दुकान आता है उसको भी छोड़ दोगे छोटा दुकान है बड़ा. अच्छा आगे ज्वेलरी शोल्डर ये चीजें. दुकान का नाम क्या है? दुकान का तुम क्या नाम है आपको पता है? मेरा नाम ही भूल गया. क्या नाम है उनका? शायद मेरे पास कार्ड भी हो. ऐसे पता ना बैठ गया ना पल्ला बना ला यार नाम बना.